गुड मॉर्निंग एवरीवन, सो वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो आज का प्लान है नागा जीजी की ओर। मेरे साथ और दो दोस्त हैं, आशीष सिंह जो कि ड्राइव कर रहे हैं और मेरा लोकल टूरिस्ट गाइड मिस्टर दुर्जी लेटो। सो हम तीन हैं। वो रोड है हम जो जहाँ जा रहे हैं नागा जीजी, वहाँ का तो शायद मौसम थोड़ा ख़राब ही है। यहाँ पे कुछ फोटोग्राफ्स लिए गए हैं और मेरे जितने भी फोटोग्राफ्स हैं आप सबको मेरे इंस्टाग्राम पेज पे मिल जाएगा। इंस्टाग्राम हैंडल नीचे दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और आप सबसे रिक्वेस्ट है, जितना लोग ने भी फॉलो नहीं किया हुआ है, सब्सक्राइब भी करें मेरा सब्सक्राइब कर दीजिए। नज़ारा कुछ इस तरह का है, बहुत ही प्लीजेंट। फोग हो चुके हैं। काफ़ी ठंड है यहाँ पे। ये है मतलब टॉप 28 चीज़ें हम लोग हैं। कुछ ऐसा एरिया पहुंचा हम। अभी आगे और जाना है, ये सोचा यहाँ पे कुछ फोटोग्राफ्स ले लिया जाए। कुछ फोटोग्राफ्स लिया गया है यहाँ पे और मैं यहाँ पे आपको फोटोग्राफ्स पूरा मेरा इंस्टाग्राम हैंडल पे मिल जाएगा। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे प्लीज़ सब्सक्राइब। अपना घर ही वहाँ पे। तो फिर चलते हैं आगे, देखते हैं कहाँ तक रोड ठीक है। जहाँ तक रोड ठीक होगा वहाँ तक चलते हैं। नागा जीजी तो शायद नहीं पहुँच पाएंगे हम, देखते हैं कहाँ तक होता है जाना। काफ़ी मस्त जगह।
ये रहा कुछ ऐसा व्यू है यहाँ का। और इसके थोड़ा ऊपर ही है शायद नागा जीजी, तो वहाँ तो शायद मुश्किल होगा जाना। अभी काफ़ी समय हो चुका है, दिन का 1 बज चुके हैं अभी दोपहर के। थक के चूर चूर हो चुका हूँ, लेकिन अब जो आपको नज़ारा दिखाने वाला हूँ, इट्स ब्यूटीफुल, काफ़ी सुंदर नज़ारा। कैसा लगा दोस्तों? काफ़ी बेहतरीन जगह, बहुत ही प्लीजिंग। इतना शांत पूरा नेचर के अंदर, बहुत ही मस्त जगह है।